ठंडी का मौसम आ गया है, लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है और बलगम के साथ खांसी होती है। कितना भी सिरप पी लो वो कम नहीं होगी। उसके लिए मैं आपको एक नुस्खा बताऊंगी, आप प्लीज़ उसको ट्राई करिए और उसका रिज़ल्ट आप देखिए। देखिए आपको क्या करना है, एक इलायची लेना है, एक लौंग लेना है, थोड़ी सी दालचीनी लेना है, थोड़ा सा अदरक लेना है, बस थोड़ा थोड़ा अमाउंट में थोड़ा सा अदरक लेना है, साथ में थोड़ी सी अजवाइन और एक काली मिर्च लेना है। ये सबको खूब अच्छे से कूट कर एकदम बारीक कर लो और उसके अंदर 1 चम्मच या आधा चम्मच शहद मिला के उससे चाटिए। आप थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में भी बना के उसे रख सकते हो। उस रखने के बाद आप उसको दिन में 3 से 4 बार उसको लेके थोड़ा थोड़ा आपको चाटना है। उससे आपकी खांसी जो है वो बिल्कुल गायब हो जाएगी।